हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। और आज की अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि अपने फ़ोन में बीप की आवाज़ आती है तो उसको डीएक्टिवेट कैसे करें या फिर उसको बंद कैसे करें। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब, प्रेस द बेल आइकॉन ऑल पर सेलेक्ट करना ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती है। तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में देख लेना है कि आपको यहाँ पे सिम टूल का एक एप्लीकेशन नज़र आएगा, तो सिम टूल के एप्लीकेशन पे कर देना है क्लिक। और इस पर क्लिक करने के बाद आप फर्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्लैश का ऑप्शन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं FLASH। तो आपको यहाँ पे फ्लैश पे क्लिक कर देना है। और सेकंड आप यहाँ पे एक्टिवेशन देख सकते हैं, फर्स्ट पे ही मिल जाएगा, तो एक्टिवेशन पे क्लिक करना है। एक्टिवेशन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं डीएक्टिवेट लिखा हुआ आ रहा है, तो आपको यहाँ पे सिंपली से डीएक्टिवेट पे क्लिक करना है। एक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। सो दोस्तों, आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। ये फ्लैश मैसेज के कारण आपके फ़ोन में बग देखने को मिल जाती है, तो आप इससे परेशान नहीं हो। तो दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखने के लिए।